तो चलिए दोस्तों जानते हैं आज की टच साउंड को कैसे बंद करें। जैसे कि हम मोबाइल को टच करते हैं तो साउंड आता है, तो उसे कैसे बंद करें। उसके लिए सबसे पहले हमको सेटिंग्स पर जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद हमको साउंड्स में जाना है। साउंड्स में जाने के बाद यहाँ एडवांस में जाने के बाद आपका ये टच साउंड्स, इसको आपका यदि चालू है तो उसे बंद करना है इस प्रकार। फिर आपका टच साउंड आपको सुनाई नहीं देगा। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।